देखिए जैसे एक पाइप में 2 ही सॉकेट रहता है, तो जैसे सॉकेट मेरा खत्म हो गया, अभी देखिए इसको किस तरह से हीट गन से अभी हीट करके अभी 45 को लगाएँगे, तो डायरेक्ट 45 नहीं लगाना है, किस तरह से लगाएँगे अभी वीडियो में देखिए। किया है, एक बार पहले पुश करके सॉकेट बना लेना है, उसके बाद इसको वापस खोल दीजिए, उसके बाद सॉल्वेंट लगा के उसके बाद पुश करना है। इसमें एकदम लीकेज करने का एकदम 90% है कि कोई टेंशन नहीं, एकदम बिंदास लगा सकते हैं। और इसका पूरा ड्रेनेज का पूरा लॉन्ग वीडियो तुम पूरा देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ से जाकर देख सकते हैं, ऑलरेडी अपलोड हो गया।